चार महीने पहले पाँच महीने पहले जब चुनाव की परिस्थिति थी, थी कि देश के प्रधानमंत्री उनके साथी क्या बातें लोगों के सामने रखते थे रखते थे कई ऐसी बातें रखते थे कि देश के हितों की रक्षा इसमें होती नहीं थी कई उनके साथियों ने कई जगह पर हेरिये राम का उनका साथी था मैंग उन्होंने बंगलोर में, <coughs> में कहा कि हमें चार सौ फास्ट सीट चाहिए क्योंकि हमें परिवर्तन फर्योस्त, परिवर्तन करना है संविधान में इस संविधान में बदलाव करना हो तो नरेंद्र मोदी जी के हाथ में चार सौ से ज़्यादा सीट की आवश्यकता है <coughs> ये बात उन्होंने कही, से। उनके कही थी उनके कई साथियों ने ऐसी की थी और ये बात सीधे सामने उनकी तैयारी थी कि देश के संविधान जो बाबा साहब अम्बेडकर ने दी इस देश के हर आदमी का अधिकार जिसमें था इसमें परिवर्तन करना चाहते थे और इसीलिए उनको खुशी थी ये स्थिति देश के लिए और नहीं थी और मुझे खुशी है कि इस देश की जनता ने यह संविधान की बदलाव लाने की बात की गई जिन लोगों ने उनको सबक सिखाया इसलिए हो गया आज हम देखते हैं फाजिल हाँ से कई लोग जिनके हाथ में देश की हुकूमत है उनके सोच में बदलाव नहीं आया दो चार दिन फैले आठ दिन फैले अमित शाह उन्होंने मेरे ऊपर अटक किया वाले में कुछ बातें कही गई उन्होंने कहा कि देश के जितने भ्रष्टाचार है उनके सूबेदार है अजीब बात है जो भी आज देश का होम मिनिस्टर है होम मिनिस्टर ऐसा आदमी है कि जब गुजरात से थे वहाँ कानून का गलत इस्तेमाल किया इसके लिए सुफ्रीम कोर्ट ने उनको गुजरात से तजुहार किया था जो आदमी जिसे सुफ्रीम कोर्ट ने तजुहार किया था वो आज देश की रक्षा करने की या देश के होम मिनिस्ट्री की जिम्मेवारी लेकर आज दे रहे और इसलिए हम कहाँ जा रहे ये सोचने का ये समय आज जिस तरह से इन लोगों के हाथ से हुक्म से ये कदम उठा रहे मुझे लगता है कि हम लोगों को हमेशा सोचना होगा ध्यान देना होगा नहीं तो इस देश को गलत रास्ते भर देने का काम आज के हुकूमत में बैठे वाले लोग सौ प्रतिशत करेंगे और इन सब बारे में हम लोगों को ध्यान देना होगा अभी मैं कुछ ज़्यादा समय लेना नहीं चाहता हूँ इतना ही कहता हूँ कि ये किताब तैयार हुआ किताब की ज़िम्मेदारी जो तो ली थी उन्होंने अच्छे तरीके से यहाँ ली दी। और इस बारे में आपने कई किताब के बारे में बातें तो चाहे शेर साहब चौहान हो बाकी साथियों से सुनी इसमें कोई सुधार करने की आवश्यकता है नई सिदा जो हुई है वो लिखने की आवश्यकता है मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि शे शाहीन चौहान और उनके साथियों के साथ बैठ कर इसमें जो कोई सुधार करने की आवश्यकता हम जरूर करेंगे मुझे खुशी है कि अन्य भाषा में इसका ट्रांसलेशन हुआ है आज उर्दू में हुआ मैं तो उर्दू कर नहीं सकता मैं तो उर्दू समझ सकता हूँ और इसे कम से कम समझने वाले भाषा में ये किताब यहाँ आ गया और जिसकी जिम्मेदारी जो हमारे साथियों ने ली थी इन सभी को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ एक ही बात जाते जाते, जाते तोहफे जी को कहना चाहता हूँ तो जी ने यह कहा कि हम शरद पवार की उंगली पकड़ कर आए ये सैठन मैं बिल्कुल मानता नहीं हूँ क्योंकि एक दिन नरेंद्र मोदी ने एक सीट से ऐसा कहा था कि शरद पवार की उंगली पकड़कर मैं राजनीति में आया इसलिए तब से मेरा उम्मीद मेरे उंगली पर मेरा पूरा भरोसा है मैं किसी के हाथ से उन्हीं नहीं दूंगा ठीक है अल्लाह बहुत बहुत मेरी कैसी ध्यान में आ गई कि मैंने ले लिया मगर नई किसी को कॉन्फिडेंस से लेने की आवश्यकता थी कि काम उनसे हुआ नहीं और इसलिए फिर मेरा साल के जितने कॉलेज थे इन कॉलेज में जाकर मैंने नौजवानों के साथ बातचीत की

तो देश का डिफेंस मिनिस्टर था वॉशिंगटन में नया फिर वहाँ उतर गया और एक सिस्टम होती है कोई भी देश का डिफेंस मिनिस्टर जब दूसरे देश में जाता है तो उसको सैल्य देने के लिए वहाँ के आदमी की टीम खरी हुई मैं जैसे यहाँ से उतर सामने

ने ने बताया कि कुछ नए किताब लिखे है बाबा साहेब अम्बेडकर के बारे में और इस देश में कई क्षेत्र में जिन्होंने बहुत योगदान देश के लिए किया ऐसे लोगों के बारे में कोई तीन चार किताब लिखी है आपको और इसका विमोचन करना पड़ेगा ये उनको हाँ बोला और मैं खुशी से है था इनके खतरे में उन्होंने और एक किताब का नाम लिया था तो मेरे बाले में था और जो किताब मेरे बारे में था ये आप लोगों के सामने रखने का काम उनके खत में डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला करने वाली थी तो फारूक मेरे दोस्त थे तो हमने यहाँ कहा एक घंटे से दो घंटे से मैं यहाँ बैठा हूँ और मेरे सामने मेरे बारे में बहुत कुछ बातें यहाँ कही जाती है कि बड़ा मुश्किल काम होता है एक अकेला आदमी बैठना और पूरे सब लोगों ने इनके बारे में कुछ न तो कुछ बातें कहना ये इतनी आसान बात नहीं है जो किताब है ये किताब मैंने शायद दस या बारह साल पहले लिखा था इसकी कई एडिशन निकली और कई एडिशन निकलने के बाद जब ये किताब पढ़ते हैं तो मुझे लंबे लम्बे खत लिखते हैं ये सब आज की स्थिति क्या है इस बारे में लिखने की आवश्यकता है आज ये बात खुश है जो किताब में कई बातें मैंने कही थी कई जगह पर कई वक्त पर एक तरह का संघर्ष झगड़ा ये करने की नौमत मेरे ऊपर आई थी हम लोग आज में तुम्णे यादे। तुम्णे यादे। तुम्णे तो मुझे याद है कि महाराष्ट्र की हुकूमत की जिम्मेदारी मेरे कंधे पर एक जिशियन लिया था जिशियन क्या था यहाँ की यूनिवर्सिटी को डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर उनका नाम देने के जिशन आराम सुहा और रात को जो बजे तक मुझे पुलिस कमिश्नर थे उस जमाने के यहाँ के उनके मैसेजेस आना शुरू किया कि ये हो रहे दलितों के मकान ज्यादा रहे लोगों को ये जिसे बिलकुल मंजूर नहीं है कुछ ना कुछ करने की आवश्यकता है डॉक्टर बाबा साहेब इस देश को संविधान देने वाले दुनिया में जिनका नाम था और उनके नाम से यूनिवर्सिटी शुरू होना ये कोई गलत काम नहीं था मगर स्थिति इतनी डिफिकल्ट थी इसलिए हम लोगों को वो डिसीजन वहाँ उसको स्थगित करना होगा और मुझे मेरी गलती ध्यान में आ गई कि ये डिसीजन मैंने ले लिया मगर नई सिंह को कॉन्फिडेंस से लेने की आवश्यकता थी ये काम उनसे हुआ नहीं और इसलिए फिर महाराष्ट्र के जितने कॉलेज हैं इन कॉलेज से जाकर मैंने नौजवानों के साथ बातचीत की और लोगों को नौजवानों को तैयार किया और आज मुझे खुशी है कि यूनिवर्सिटी का नाम डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर के नाम कई बातें ऐसी होती है कि जिसके कुछ न कुछ शक्ति से कदम उठाने की आवश्यकता थी मैं गया था एक जिला अमेरिका में जब देश का डिफेंस मिनिस्टर था वॉशिंगटन में मेरा फेर वहाँ उतर गया और एक सिस्टम होती है कोई भी देश का डिफेंस मिनिस्टर जब दूसरे देश में जाता है तो उसको सैल्यूट देने के लिए वहाँ के आदमी की टीम खड़ी रहती है। मैं हवाई जहाज़ से उतरा वॉशिंगटन में सामने वहाँ के आदमी की टीम खड़ी थी उन्होंने मुझे सैल्यूट दे दिया और मेरे ध्यान में एक बात आ गई कि वहाँ से तो दोन सौ दो सौ आज के जवान थे इनमें से एक भी जवान नहीं था सब लड़कियाँ थी मुझे आश्चर्य दा अमेरिका जैसे कंट्री में आज की बहुत बड़ी जिम्मेदारी लड़कियों के ऊपर दी है मैंने ये सोचना शुरू किया कि हिंदुस्तान में क्यों नहीं हम कर सकते हिंदुस्तान में करने की आवश्यकता क्यों नहीं एक सिस्टम होती है डिफेंस मिनिस्टर में हर मंदे को सुबह नौ बजे डिफेंस मिनिस्टर के चाहिए ऑफिस में, में चार लोग बैठे हैं आर्मी से नेवी से एयरफोर्स से और डिफेंस सेक्रेटरी और डिफेंस मिनिस्टर असल सब बहस कहते हैं प्रदेश की स्थिति क्या है पाकिस्तान वॉर्डर की स्थिति क्या है चाइनीज़ वॉर्डर की स्थिति क्या है श्रीलंका में मशहूरों की स्थिति क्या हो रही है समयदर में की स्थिति क्या है ये सब डिस्कशन हमेशा होती है तो मैंने अमेरिका से आने के बाद इस मीटिंग का डिस्कशन हमारा हो गया और मैंने सब आम खोस के प्रमुख लोगों को कहा कि अमेरिका में आज डिफेंस की जिम्मेदारी लेने के लिए वहाँ की लड़कियाँ आती है तो यह क्यों नहीं करिए तीनों लोगों ने आदमी सी हो नी हो एयरफोसी हो तीनों ने कहा यह हो नहीं सकता ये काम कर नहीं सकती मैंने बोला ठीक है आप सोचो एकदम नाम मत बोलो और एक महीने के बाद फिर वही सब्जा को निकाला ये सभी का सहभाव वही था फिर मैंने और एक महीना उनको दे दिया और वो सब्जेक्ट ने वहाँ उनके सामने रखा तो तीनों का जवाब वही था तो so, मैंने बाद में कहा कि देश की जनता ने जो दिखेजिम्मेदारी मेरे कंधे पर दी है डिसीजन लेना ये मेरा अधिकार है और जो डिसीजन मैं लूँगा देश के हितों की रक्षा करने के लिए इसके अमल करना आपका फर्ज है ये मेरा डिशन है आज से इंडियन आर्मी इंडियन नेवी इंडियन एयरफोर्स वहाँ लड़कियों को मौका देना चाहिए और शायद आपको याद होगा छब्बीस जनवरी की परेड जो दिल्ली में होती है आजकल इस परेड की लीडरशिफ लड़की पर होती है और दूसरा एक बात है लोगों को ज़्यादा मालूम नहीं ऐसी बात है कि हमारा एयरफोर्स जो है इसका एक्सीडेंट रेट थोड़ा ज़्यादा है कई देशों से कभी गलती होती है कभी कुछ होता है तो एक्सीडेंट होते हैं आपसे शायद करके या फरसों के अखबार में खड़ा होगा कि भरोसे देशों में दो दिन पहले बड़ा एक्सीडेंट हुआ